भाई वो देख आइसक्रीम वाला, चल ना आइसक्रीम खाने चलते हैं। मेरा मन नहीं है जाने का, तू जाके ले आ। चलते हैं ना, गाड़ी में बैठा फोन ही तो चला रहा है। यार तू चली जाना, मेरे लिए भी लेती आई हो। चल ठीक है। भैया एक चोको क्रैकल डिस्क दे दो और एक 5-10 रुपए वाला कोई वनीला का कप दे दो। हाँ ये ठीक है भैया, पे हो गया। ये ले, ये तेरी ये मेरी। अच्छा, अपने लिए कौन लाई और मेरे लिए छोटा सा वेनिला कप, क्या बात है?